हेलो फ्रेंड्स, रात में जो है बहुत रात हो गया था तो मैंने छोड़ दिया था। इसमें ओवरलोड का प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया और इसमें नो साउंड का प्रॉब्लम था। तो इसमें जो मैंने चेक किया तो इसमें जो है यहाँ पर जो है इसका कनेक्टर, जो ये तार कनेक्टर जो है ये सही से नहीं लग पा रहा था। तो इसमें मैंने उसे काट कर इसमें मैं डायरेक्ट स्वेलिंग ही कर दिया हूँ। और दूसरा नंबर में मैं जब गौर से देखा तो इसमें जो है ट्रांसफार्मर इसका जो है जला हुआ था। तो मैंने क्या किया, इसका जो स्पीकर आउट जो है इसका ये वाला तार स्पीकर, ये जो डायरेक्ट रिले में गया, रिले से फिर जो दोबारा वापस पीला वाला ये तार आया है, ये तार को मैंने 2 होम्स से मैंने डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया। और ये ट्रांसफार्मर का जो है काम हटा दिया, डायरेक्ट जोड़ दिया। और इसका 2 होम्स 4 होम्स और 8 होम्स का जो है ना डायरेक्ट ये अपना ड्राइवर बोर्ड ही करेगा कंट्रोल। तो यही सब है। और एम्पलीफायर को मैं आपको दिखाता हूँ। एम्पलीफायर बिल्कुल ओके हो चुका है। ये ट्रांसफार्मर का जो मैं बाद में देखूँगा, अभी इतना नहीं है समय। तो आप देख सकते हैं मशीन को मैं चालू किया हूँ और मैं ये सीरीज मोड पे मैं चेक कर रहा हूँ। देखिए आप देख सकते हैं अब ये बिल्कुल ओके है, ये बिल्कुल ओके हो गया, आप देख सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए किस चीज़ का मैं वीडियो बनाऊँ। और एम्पलीफायर ओके हो गया।